वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम सब्सक्राइबरों को व्यूअर को सलाम भाई, और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का सभी का। आज मिस्टर निज़ाम गुड फार्म के 3K हो गए, यानी कि 3000 सब्सक्राइबर्स हो गए। काफ़ी देखने वाले व्यूवर्स भी है भाई, अल्लाह के फजल से डेली वीडियोस बनते हैं। आप लोगों की मोहब्बत है जो मिस्टर निज़ाम गुड फार्म कम टाइम पे 3000 सब्सक्राइबर कर चुका है, तो ये आप लोगों की मोहब्बत भी है जो मैं बार बार वीडियोस आपके बीच में लाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हमारे इमरान भाई पाइप एंटरटेनमेंट और लेक व्यू पलाई हाउस बोल सकते हैं आप। तो इमरान भाई बल्लागुड़े पे जो है उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा। इमरान भाई काफ़ी क्वालिफाइड आदमी है, काफ़ी हेल्प भी हुई उनकी चैनल बनाने में, सब्सक्राइब करने में, और काफ़ी हेल्प करते हैं इमरान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो आज जो वीडियो बना रहा हूँ भाई, आज 3K पे एक थोड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस है जो जानवरों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। काफ़ी लोग जानवर पाल रहे हैं लेकिन ग्रोथ नहीं हो रही है, स्पेशली खाना अच्छा देने के बाद भी जानवर की ग्रोथ नहीं होती, तो लोग परेशान होते हैं। तो जो मेरी नॉलेज है मैं उसको शेयर कर रहा हूँ भाई। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, कोई फिजिकल रिलेटेड आदमी नहीं हूँ, लेकिन मेरी जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा फॉर्म पर, वो आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। अगर कोई मुझे देखकर फॉलो करते हैं तो वो अपने रिस्क पे फॉलो करिए, क्योंकि मैं जो है अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, कोई मैं सर्टिफाइड डॉक्टर वगैरह नहीं हूँ। तो आज थोड़े से दवाएँ हैं जो मैं हमेशा अपने जानवरों के लिए करता हूँ, बहुत सारे। उसमें देखिए, सबसे पहले जो आता है फिटनेस के लिए जानवर का डिवॉर्मिंग जिसको कहा जाता है, हाईटेक एक इंजेक्शन है जो जानवर को दिया जाता है, जिससे उसकी स्किन की जो बीमारी होती है, जैसा बाल झड़ने हैं, कमज़ोरी होने पर, ये सारे बीमारियों को दूर करता है। हाईटेक अंदर की गंदगी भी साफ़ करता है। ये एक इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है। जो इंजेक्शन नहीं दे पा सकते वो लोग इंशाल्लाह ये दे सकते हैं, ये जो लिक्विड में ये पिला सकते हैं आप सीरीज के ज़रिए, इंशाल्लाह इसका भी आपको बताऊँगा मैं। तो देखिए, सबसे पहले बहुत सारे चीज़ें हैं, जैसा आप हाईटेक वगैरह का डिवॉर्मिंग करते हैं, उसके बाद सीधा आप ली52 दे सकते हैं आप। ये देखिए ली52 है, ये मेरे पास ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है इसलिए क्वांटिटी ज़्यादा है, वरना आप छोटे बॉटल्स भी मिलते हैं इसके। तो इंजेक्शन है हाईटेक, ये क्वांटिटी में लेता हूँ मैं, क्योंकि इसमें 15-20 जानवर की होती है। आप अगर एक जानवर के लिए भी लेना है तो सिंगल में मेडिकल पे मिल जाएगा आपको। अगर आपके लिए क्वांटिटी में जानवर है तो बड़ा ले लीजिए, फीस पड़ेगा आपको, सस्ता पड़ेगा। तो इसको किस तरह से देना है वो भी बता दूंगा आपको। इसके बाद जो जानवर चीज़ें होती है वो भी बताऊंगा। एल्बोमॉर भी होता है भाई, जो डिवॉर्मिंग के लिए होता है। ज़्यादातर लोग रिकमेंड इस चीज़ को भी करते हैं, एल्बोमॉर को भी। देखिए, एल्बोमॉर भी पिला सकते हैं आप, तो अगर एल्बोमॉर ले लीजिए, या आप हाईटेक। शायद वीडियो कट भी हो गई बीच में से फ़ोन आने से, तो शायद कहाँ से कटी हुई पता नहीं। तो ये इंटरनल इंजेक्शन हाईटेक है जो ज़रूरी है स्किन डिसीजेस के लिए, जो स्किन पे जैसे रैशेस आ रहे या बाल झड़ रहे, तो वो सूरत में इंजेक्शन देना। और या अगर इंजेक्शन आप नहीं दे सकते, फिर बता दूँ, इसका लिक्विड भी होता है हाईटेक बोल के, आप ml रहता सीरीज से, वो भी बताऊँगा आपको इंशाल्लाह। शायद लंबी होगी वीडियो। तो उसके बाद जो है आप प्रोटॉन भी एक टॉनिक है जो ली52 के टाइप में रहेगी, ये भी आप दे सकते हैं। ये 5 से 8 दिन आप सुबह शाम दे सकते हैं। ml इस पे लिखा हुआ रहेगा जानवर को कितना देना वेट के हिसाब से, तो एक 5 ml 10 ml तक आप दे सकते हैं, 5 ml तक। तो उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें हैं। 32 मसाला है, देखिए ये भी एक डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जो जानवर रोज़ खाता है उसको डाइजेशन नहीं होने की सूरत में या फिर गैसेस होने की चांसेस रहते हैं, बनने जो खुसूसन जानवर बन के पालते हैं उनके लिए 32 मसाला मस्ट है बोलूँगा मैं। तो आप एक इसको भी क्वांटिटी में एक हफ्ते में एक आध बार दे सकते हैं, एक 5 ग्राम 10 ग्राम तक। ये एक एग्मोर फॉट, तो ये भी जो रहेगा फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि मिनरल मिक्सचर कहलाएगा वो। तो इंशाल्लाह वक्त ज़्यादा हो जा रहा है, तो मैं आपको थोड़ा हाईटेक का इस्तेमाल कैसा होता है बता दूंगा। 1 ml कितना भी जानवर रहने दो, आप 1 ml इंजेक्शन लीजिए इस तरह से। और ये जो इंजेक्शन होता है जानवर के स्किन में देना होता है, डायरेक्ट वेंस में नहीं या गोश्त में नहीं देना होता है आपको। तो इस तरह से आप ml खींच लीजिए। जानवर जब देंगे आप इंजेक्शन, तो इंजेक्शन जो बुखार सर्दी वगैरह के लिए, दूसरी चीज़ों के लिए जो देते हैं, डायरेक्ट अंदर गोश्त में जाता है इंजेक्शन। जैसा बुखार का है, सर्दी का है, जैसे आप डिवॉर्मिंग के रहते हैं, या फिर आप जैसा फूड एंड माउथ का मार रहे हैं, आप PPR का मार रहे हैं, या फिर ये हाईटेक मार रहे हैं, तो ये स्किन में जाएगा इंजेक्शन। तो स्किन इस तरह से खींच लीजिए आप, जो स्किन है। देखिए, कोई बड़ा काम नहीं है, मैं भी बाद में ही सीखा थोड़े टाइम के बाद, क्योंकि हैदराबाद में डॉक्टरों की बहुत बड़ी कमी है। आप बुलाए बाद भी कहे कॉल करने के बाद रिसीव नहीं होता कॉल, तो एक आप खुद अपने जानवरों के डॉक्टर बनिए, यही बोलूँगा मैं। तो ये स्किन में ऐसा स्किन खींचिए, ये स्किन में ही आना, गोश्त में नहीं आना है। ये देखिए,
आसान सा है, कोई बड़ा मसला नहीं है। अगर कोई है तो एक दो जने को पकड़ ला लीजिए आप। चलिए इंशाल्लाह रुक पर आपके लिए बता रहा हूँ। एक तो जानवर को दे दिया हूँ मैं, तो इंशाल्लाह ये तो तेज़ भी है। तो इस तरह से स्किन खींचिए बाहर के हिस्से में। जैसा आपकी स्किन बाहर आ जाएगी तो स्किन की चमड़ी में दीजिए, बस इस तरह से देखिए कि स्किन ऊपर आ गई है। आप स्किन को खींच के स्किन के अंदर इंजेक्शन पुरा दीजिए। सुई जो होती है निडल, इंजेक्शन के अंदर चले जाए इसके अंदर, तो उसके बाद हल्के से दबा दीजिए आप। कर दो इंशाल्लाह। रुकिए थोड़ा, देखिए ये ऑन है भाई, वीरबैक कंपनी का है। ये भी हाईटेक रहेगा, लिक्विड रहेगा। जो इंजेक्शन देने में मुश्किल हो रही है या आपको आइडिया नहीं है तो लिक्विड में मिलता है। इंटरनल ओरल सोल्यूशन बीपी वेट 800 हाईटेक ओरल सोल्यूशन। तो अगर ये 100 ml का बॉटल मिलेगा, 50 ml का मिलेगा। आपके ज़्यादा जानवर है तो ज़्यादा भी ले सकते हैं आप। जितना क्वांटिटी में लेंगे चीप पड़ेगा आपको। ये जो आ रहा है देखिए 100 रुपये का है, कुछ 100 रुपये का है समझिए। तो ये 100 किलो देखिए इंडिकेशन दिया हुआ है, डोसेज एंड एडमिनिस्ट्रेशन 25 ml 100 ग्राम की बॉडी वेट पे देने का। यानी कि अगर आपका जानवर 100 किलो का है तो 25 ml देना है। तो 100 किलो के जानवर तो बहुत कम होते हैं, तो आप उससे डिवाइड कर लीजिए। अगर एक जानवर को मेरे हिसाब से 5 से 6 ml दे सकते हैं आप, क्योंकि लाइट वेट बकरा जो होता है कम से कम 30-40 किलो का होता है, 30 किलो का। तो वो हिसाब से आप कम से कम एक 5 किलो दे सकते हैं जानवर को। तो भाई देखिए मेरे बकरे के हिसाब से मैं 5 ml लिया, आप 4 ml या फिर 5 ml मैक्सिमम ले लीजिए, काफ़ी हो जाएगा। अच्छा वेट में भी बकरा रहा तो यानी 100 किलो को 25 ml लेना है। अगर 100 किलो का है तो वो हिसाब से एक 5 ml की क्वांटिटी लेके लीजिए आप। इस तरह से ये एक्चुअली कैस्ट्रोल ऑयल की तरह लग रहा है भाई, स्मेल जो होती है एरंडी का तेल, क्योंकि हम भी इस्तेमाल करते हैं एरंडी का तेल। और मैं जो इस्तेमाल नहीं करते उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एरंडी का तेल इस्तेमाल करिए हफ्ते में या महीने में 1-2 बार। बहुत बेहतरीन चीज़ है, मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस है। आपका डाइजेस्टिव सिस्टम वगैरह भी साफ़ होता है उससे बहुत, और आपकी खून में भी गंदगी जो रहती है साफ़ होती है उस चीज़ों से। तो अपन खुद भी कैस्ट्रोल ऑयल जो एरंडी का तेल होता है काफ़ी बचपने में लेते थे, अब तो रुक गया है, लेकिन मैं पर्सनली भी इस्तेमाल करता हूँ भाई, तो बहुत अच्छा रहता है। मैं रिकमेंड करूँगा एक आध बार आप कोशिश कर सकते हैं। तो देखिए जो लिक्विड जो इंजेक्शन नहीं दे सकते उनके लिए है ये। तो आप इस तरह का 5 ml लेके सीरीज में बगर सिंह सुई लगा के जो होती है सीरीज, उस टाइप का लेके इस बकरे को इस तरह ले लीजिए आप। ये साइड के हिस्से से डालना शुरू कीजिए आप। ऊपर कर दो। तो आप ये भी कर सकते हैं। इसके बाद जो चीज़ें होती है जैसा कि Li52 टॉनिक है, मैं बताया आपको, ये तो क्वांटिटी ज़्यादा है मेरे पास इस्तेमाल होती है। तो इस तरह का 1-2 दिन के बाद आप Li52 दे सकते हो लोगों। उसके अलावा भी आप जैसा कि 32 मसाला बोला, मैं शायद इंशाल्लाह वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है तो इंशाल्लाह इस चीज़ों का भी आगे चलकर वीडियो दूंगा भाई। तो चलिए यहाँ पर रोकता हूँ भाई, काफ़ी लंबी हो जा रही है वीडियो। तो इंशाल्लाह मज़ीद दूसरे वीडियो भी मेरे इससे ऑस्ट्रोबिट विमरल वगैरह के भी रहेंगे, और प्रोटॉन का भी इस्तेमाल किस तरह से और कैसा होता है मैं बताऊँगा। तो चलिए शबा खैर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं फिर एक बार लास्ट में बोलना चाहूँगा भाई कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ। अगर आप मुझे देखकर फॉलो कर रहे हैं तो आप अपने रिस्क में फॉलो करिए। और फिर से एक बार सभी का शुक्रिया, 3,000 सब्सक्राइबर हो गए, बहुत कम टाइम में हो गए। ये आप लोगों की मोहब्बत और अल्लाह की ये फजल करम है। शबा खैर, ईमान।